लॉयड के इस एसी में 25 से 30 फुट पाइप लगी है और पाइप की सारी स्लीव धूप और बारिश में सड़ गलकर एकदम खराब हो चुकी है। अगर आपके एसी की पाइप की लेंथ लंबी और उसकी सारी स्लीव खराब हो चुकी है तो आपका एसी कूलिंग भी कम करेगा और इंडोर में हवा के साथ पानी आने वाली समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है। तो अभी हमने एसी की सारी पाइप को निकाल लिया और एक एक करके स्लीव लगाएंगे और टेपिंग करके परफेक्टली इसको फिट करेंगे। हमने सारी पाइपिंग के साथ इंडोर को भी नीचे उतार लिया और उतारने के बाद इंडोर एकदम बढ़िया से सर्विस हो जाएगा। वैसे तो इंडोर ज्यादा गंदा नहीं है, पर जो थोड़ी बहुत धूल मिट्टी है वो भी बिल्कुल साफ हो जाएगी और एसी लगने के बाद एकदम बढ़िया कूलिंग करेगा। अभी एसी की क्लीनिंग के बाद हम एसी को प्रॉपर फिट कर देंगे और हिसार या हिसार के आसपास आप अगर हमसे कोई भी काम करवाना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।